I want you to pause this video and read these 6 questions carefully. If you are able to answer any 4, then you don't need to watch it. But if you can't, then don't skip it, because you have a lot to learn to compete in exam seriously. And once I'm done with the explanation, you should be in a position to answer these questions properly. Henry Vivian D'Arezzo was the founder of Young Bengal Movement. Henry was an Anglo-Indian. बहुत सारे aspirants ऐसे होंगे जिनको Anglo-Indian का concept and context exactly नहीं पता है. But this is really important, so I want you to read about it and share your thoughts with me in the comment box. Henry was born in 1809 and he died at a very young age. He was hardly 23 years old. D'Arezzo ki life choti thi, but zindagi badi thi. He left behind a very big legacy. Henry Vivian D'Arezzo was a versatile personality. Na sirf ek poet, journalist, balki ek important educator bhi tha. And he joined Hindu College as a teacher at a very young age of 17. Hindu College 1817 mein banaya gaya. It was founded by Raja Ram Mohan Roy with active support of Scottish watchmaker Mr. David Hare. David Hare was of course wealthy and quite philanthropic, and this college was the first college in India which opened the gateway to Western education for Indians. But obviously, admission lena or education afford karna sirf Indian elite class ke liye possible tha. D'Arezzo ko 17 years ki age mein टीचर बना दिया गया. इसके पीछे भी दो रीजंस थे. फर्स्ट, द कॉलेज वाज नॉट डूइंग गुड फाइनेंशियली एंड बिकॉज़ इट वाज स्ट्रगलिंग फाइनेंशियली द इंग्लिश एजुकेटर्स वर ऑलमोस्ट अनअफोर्डेबल. सो ही वाज ऑफर्ड दिस पोजीशन बेसिकली टू सेव कॉस्ट फॉर द कॉलेज. एंड द सेकंड रीजन, ही न्यू डेविड हेयर पर्सनली एंड ही वाज रेकमेंडेड फॉर दिस पोजीशन by David Hare himself. 1820s में इंडिया की डेमोग्राफिक प्रोफाइल को समझना आपके लिए जरूरी है. इंडिया primarily had 3 main religious groups at that time. Christians, who enjoyed British support directly and indirectly, Muslims and Hindus. Now, Anglo-Indians एक ऐसी कम्युनिटी थी जो ना क्रिश्चियंस में कंसिडर किए जाते थे, ना प्योर मुस्लिम्स एंड ना ही हिंदूज. Such person was called Anglo-Indian, jiski father ki side European ho aur jiski mother ki side Indian ho. Aise mixed products ko Anglo-Indians kaha jata tha. Hence, socially, this class was kind of isolated. Inko na Christians accept karte the, na Muslims aur na hi Hindus. Inke liye ek alag hi term use kiya jata tha us time par, and that was Eurasian group. They were also discriminated at various levels in personal as well as professional life. Prelims ke liye ye fact important hai. Henry Vivian D'Arezzo ek newspaper publish karte the jiska naam tha The East Indian, and this newspaper ki theme thi to highlight the conditions of Eurasian group at that time. Now let's talk about the agenda of Young Bengal Movement. French Revolution ke ideals, liberty, equality and fraternity, Young Bengal Movement ke core pillars the. D'Arezzo was heavily influenced by the success and ideology of French Revolution. He studied French Revolution at great lengths. India ke context mein liberty, equality or fraternity ko implement karne ke liye sabse badi rukawat thi Hindu society ke old customs and traditions. D'Arezzo believed that in India, growth of human society is simply impossible as long as there are caste, class and gender discriminations. Hence, he openly advocated abolishing all older customs and traditions. He was amongst the first ones to propose property rights and education rights for women, along with Raja Ram Mohan Roy. He was the first one to officially demand fair treatment of Indian labor in British colonies. Freedom of press ki mang karna. 1820s में जब इवन सभी ब्रिटिशर्स को अधिकार नहीं था सिविल सर्वेंट बनने का, उस टाइम पर D'Arezzo ने इंडिया में सिविल सर्विसेज के इंडियनाइजेशन की मांग की थी कि इन सर्विसेज में इंडियंस को मौका दिया जाना चाहिए. D'Arezzo
had studied Western literature pretty well. He was familiar with the idea of welfare state and human rights, and he demanded कि इंडिया में वेलफेयर स्टेट एस्टेब्लिश होना चाहिए जहां पर लोगों के पास बेसिक ह्यूमन राइट्स हों, rather than a police state. Your another homework is to find out the difference between a welfare state and police state. Young Bengal movement का सबसे स्ट्राइकिंग फीचर था एक्सट्रीम अटैक ऑन आइडलेट्री, मूर्ति पूजा, रिचुअल्स, रिलीजियस रिस्ट्रिक्शंस एंड सुपरस्टिशंस को लेकर. एंड समटाइम्स दे वर सो रूड दैट इट इवन हर्ट द सेंटिमेंट्स ऑफ कॉमन पीपल. नाउ फोकस ऑन नोट वन एंड नोट टू. 1820s एक बहुत ही कंजर्वेटिव टाइम था इंडिया के लिए, और अगर आपको चेंज सजेस्ट करना है then you must see the level of your audience. People need transition time. They need to understand whether something is good for them or something is bad for them. Ab se 700 saal pehle, jab kisi ne kaha ki earth flat nahi hai, round hai, to use execute kar diya jata tha. But now everybody agrees that okay, the earth is spherical in shape. People need time in adjusting to new ideas and new theories. And the leadership must have patience at that moment. And this was a serious drawback in Young Bengal movement. These people, they pushed their ideas so hard that they were considered extremely radical and dangerous by society elites at that time. और अपने रेडिकलिज्म को प्रूव करने के लिए यंग बंगाल मूवमेंट के जो मेंबर्स थे वो ओपनली फॉरबिडन फूड कंज्यूम करते थे. यहां पर फॉरबिडन फूड से बेसिकली काओ को रेफर किया गया है. हेनरी विवियन डेरोजियो और उनके फॉलोअर्स नाउ दे वर बीइंग टारगेटेड बाय द इलीट सोसाइटी स्पेशली इन बंगाल. उस टाइम पर कई न्यूज़पेपर्स उनके खिलाफ रिपोर्ट्स पब्लिश करते थे एंड दे वर डिस्क्राइब्ड एज anti-Hindu, anglicized. It means Western philosophy and teachings ko prefer karne wale, immoral because they were openly consuming cow or encouraging it, and reckless bravados. They did not show sensitivity towards other people's emotions. Now focus on seventh point here. Henry Vivian DeRozio hardly 17 years ka tha jab usse teacher bana diya gaya. And he would work with Hindu College, jo ki abhi Presidency University hai Calcutta mein, for about 5 years. In 5 सालों में, he was best known for his engaging teaching style. India का जो traditional education model है, उसमें teacher बस lecture देता है और students शांति से सुनते हैं. Usually सवाल करने की आजादी नहीं दी जाती है, especially अगर कोई controversial topic है तो. But he was the first person who encouraged his students to engage in debates and discussions. He wanted them to be free from all the biases that they might have had, and he also encouraged them to question authority fearlessly. And Henry Vivian DeRozio ki teachings ne students ko kafi had tak affect karna shuru kar diya tha. Ab yahan par aapko ek perspective aur dhyan mein rakhna. 1820s mein इंग्लिश एजुकेशन अफोर्ड करना आम व्यक्ति के पहुंच से बाहर था. तो इस कॉलेज में जो स्टूडेंट्स पढ़ते थे दे वर ऑलरेडी फ्रॉम वेल ऑफ फैमिलीज एंड 99% ऑफ देम वर हिंदूस. सो इनडायरेक्टली स्टूडेंट्स की फैमिलीज ने डेरोजियो के खिलाफ कंप्लेंट्स का सिलसिला शुरू कर दिया. एंड फाइनली कंप्लेंट्स का लेवल इतना ज्यादा बढ़ गया कि 1831 में डेरोजियो को कॉलेज की जॉब से निकाल दिया गया. जॉब से निकाले जाने के विद इन फ्यू मंथ्स ही डाइड ऑफ कॉलेरा. हेंस द मोरल ऑफ द स्टोरी इज दैट चेंज इज अ गुड थिंग, बट चेंज इंट्रोड्यूस करने से पहले यू मस्ट टेक प्रिकॉशंस. सडन चेंज को लोग हैंडल नहीं कर पाते हैं एंड इट माइट बैकफायर, एंड दैट इज व्हाट हैपेंड विद डेरोजियो. नाउ लेट्स टेक अ लुक एट द आइडियोलॉजी ऑफ यंग बंगाल मूवमेंट. इस मूवमेंट को यंग बंगाल मूवमेंट इसलिए कहा जा रहा है बिकॉज इसमें पार्टिसिपेट करने वाले जितने भी लोग हैं वो सब युवा छात्र हैं. दे बिकेम द न्यू सिंबल ऑफ रेनेसेंस. मेंस के पर्सपेक्टिव से ये आइडियोलॉजिकल पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं. यंग बंगाल मूवमेंट क्या करना चाहता था? टू रिफॉर्म हिंदू सोसाइटी, बिकॉज हिंदू सोसाइटी में उस टाइम पर काफी सारे सोशल इविल्स थे.
पर्दा सिस्टम, सती सिस्टम, चाइल्ड मैरिज, द कंडीशन ऑफ विडोज इन सोसाइटी, ब्राह्मणिकल एक्सप्लॉयटेशन. हिंदुइज्म हैड बिकम अ वेरी कॉस्टली रिलीजन एट दैट टाइम ड्यू टू सम मैल प्रैक्टिसेस. तो इन चीजों को रिफॉर्म करना थ्रू प्रैक्टिकल नॉलेज ऑफ वेस्टर्न साइंस एंड लिटरेचर, ये डेरोजियंस का प्राइमरी आइडियोलॉजिकल ऑब्जेक्टिव था. दे हैड स्ट्रॉन्ग बिलीफ इन ह्यूमेनिज्म, दे हैड देयर ओन वर्जन ऑफ पेट्रियोटिज्म एंड नेशनलिज्म. एंड यहां पर मैं आपको नेशनलिज्म का डिफरेंस हाईलाइट करना चाहूंगा थोड़ा सा. 20th सेंचुरी का नेशनलिज्म वॉज टारगेटेड टू प्रोटेक्ट इंडिया अगेंस्ट द ब्रिटिश. ब्रिटिश की पॉलिसीज और उनके एक्शंस के रिस्पॉन्स में हमारा नेशनलिज्म क्रिएट हुआ है 20th सेंचुरी में. बट डेरोजियो का नेशनलिज्म वॉज नॉट अगेंस्ट द ब्रिटिश, इट वॉज अगेंस्ट द इंटरनल डेंजर्स जिनसे हमारा देश उस टाइम पर ग्रस्त था. क्योंकि उस टाइम पर अंग्रेजों से ज्यादा खतरा हमारे देश को, हमारे देश में जो फ्रेगमेंटेड सोसाइटी थी उससे था. सो हिज कॉन्सेप्ट ऑफ नेशनलिज्म वॉज बिट डिफरेंट फ्रॉम 20th सेंचुरी नेशनलिज्म. बाकी जितने भी पॉइंट्स हैं सिंपल लैंग्वेज में लिखे हुए हैं, यू कैन पॉज द स्लाइड एंड रीड देम ऑल. यंग बंगाल मूवमेंट के फॉलोअर्स ऑफ कोर्स इंग्लिश एजुकेशन में बिलीव करते थे, बट एट द सेम टाइम दे सपोर्टेड वर्नैकुलर मीडियम, स्थानीय भाषा, और खास करके उन्होंने बंगाली भाषा, बंगाली लैंग्वेज का यूज स्ट्रांगली एडवोकेट किया था. इस मूवमेंट के पॉलिटिकल डायमेंशंस भी थे, पॉलिटिकल डिमांड्स भी थी. इन्होंने गवर्नमेंट में इंडियंस के रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाने की मांग की इवन बिफोर द रिवोल्ट ऑफ 1857. हालांकि इन डिमांड्स को 1861 में पहली बार माना जाएगा इंडियन काउंसिल्स एक्ट के थ्रू, जिसमें तीन इंडियंस को इंडिया के वाइसरॉय की लेजिस्लेटिव काउंसिल का पार्ट बनाया गया था. और ये तीन इंडियंस कौन थे, इनका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, ये होमवर्क है आपका तीसरा. एंड देयर नेम्स आर इम्पॉर्टेंट टू नो. यूनिवर्सल प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स होना चाहिए, किसी की भी जाति, धर्म, एथनिसिटी को देखकर उसके राइट्स को फिल्टर आउट नहीं करना है. एंड गवर्नमेंट का जो रोल है वो जनरल सोशल यूटिलिटी को प्रमोट करना होना चाहिए. जनरल सोशल यूटिलिटी का सिंपल भाषा में मतलब ये है कि किसी इंडिविजुअल के साथ गलत नहीं, बल्कि समाज के एक पूरे हिस्से के साथ, किसी ग्रुप के साथ, किसी क्लस्टर के साथ गलत नहीं होना चाहिए. ऑल पीपल शुड हैव सेम लेवल ऑफ प्रोटेक्शन फ्रॉम द गवर्नमेंट इन इंडिया. इन शॉर्ट दे वर सिंपली टॉकिंग अबाउट रूल ऑफ लॉ. यंग बंगाल मूवमेंट की आइडियोलॉजी में उन लोगों से कई बार गॉड को लेकर सवाल पूछा गया. फॉर ऑल इंटेंट्स एंड पर्पसेस दे रिफ्यूज टू कमेंट ऑन गॉड, बट पीपल अस्यूम्ड देम टू बी एथीस्ट्स दैट दे डिड नॉट बिलीव इन गॉड. बट उनका एक्चुअल स्टैंड था कि गॉड है या नहीं, इस बात का ह्यूमन लाइफ पर कोई असर नहीं पड़ता है. नाउ अनदर इंपॉर्टेंट सेगमेंट इज, आपसे मेंस में सवाल सीधा पूछा जा सकता है कि हेनरी विवियन डेरोजियो के लिटरेरी कॉन्ट्रीब्यूशंस क्या थे. कंटेंट सिंपल है, इसमें कई सारे न्यूज़पेपर्स का और जर्नल्स का नाम लिखा हुआ है, जैसे कि पार्थेनॉन, हेस्परस, एंक्वायरर, हिंदू पायनियर. ये सभी इंपॉर्टेंट जर्नल्स थे जिनके साथ डेरोजियो जुड़ा हुआ था. ही स्टार्टेड कंपोजिंग पोएम्स एट अ वेरी यंग एज. एंड डेरोजियो की जो लिटरेरी कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं उनमें एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट है, that during his lifetime, मरने के बाद नहीं, उनके lifetime पे, उनका prolific period, active period consider किया जाता है 1823 से 1831 तक. इस दौरान पूरे देश में कई बार, कई platforms पे, newspapers में, he was addressed as the national poet of modern India. और उसके पीछे logic ये था कि उनकी poems की theme किसी particular region पे based नहीं होती थी, बल्कि वो पूरी इंडिया की ज्योग्राफी को एड्रेस करती थी. उनकी कुछ पोएम्स काफी इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि टू इंडिया माय नेटिव लैंड. कहने के लिए ही वाज एंग्लो इंडियन, बट ही ऑलवेज कंसिडर्ड हिमसेल्फ एज एन इंडियन. उनकी सबसे फेमस कॉम्पोजिशन है द फकीर ऑफ जंगीरा. इस पोएम की थीम है सती सिस्टम को लेकर, हाउ अ यंग वुमन वॉज सेव्ड बाय अ फकीर, दैट इज वॉट दिस पोएम इज ऑल अबाउट. तो उनके कुछ पोएम्स के नाम आप याद रख लेना. पोएम्स की थीम है लव, रोमांटिसिज्म, पेट्रियोटिज्म, सोशल प्रैक्टिसेस, एंड उस टाइम पर औरतों की भारत में क्या दशा थी और सुपरस्टिशंस किस
तरह से लोगों की जिंदगी को अफेक्ट कर रहे थे, इन सभी चीजों को उन्होंने अपनी पोएम्स के थ्रू दिखाया था। इट इज बिलीव दैट हिज पोएम्स वर नॉट पोलराइज्ड एंड दैट इज वाई कंटेम्प्रेरी पीपल कॉल्ड हिम द नेशनल पोएट और द नेशनलिस्ट पोएट ऑफ मॉडर्न इंडिया। नाउ लेट्स मूव ऑन टू द फाइनल पार्ट। इट हैड वेरी लिमिटेड सक्सेस एंड आई थिंक आप रीजंस समझ सकते हैं कि इसको सक्सेस क्यों नहीं मिली। सबसे पहला रीजन, जिस टाइम पर ये चेंज प्रपोज कर रहे थे उस टाइम पर सोसाइटी काफी ऑर्थोडॉक्स थी एंड द ऑडियंस वॉज नॉट रेडी टू एक्सेप्ट द मॉडर्न थॉट्स। डेरोजियंस ने वेस्टर्न फिलोसफी, साइंस, रैशनलिज्म का सहारा लेकर लोगों को समझाने की कोशिश की, बट आम लोगों को इनकी भाषा समझ नहीं आई एंड थिंग्स वेंट अगेंस्ट देम। एक्सट्रीम रेडिकलिज्म, सोसाइटी ऑर्थोडॉक्स थी एंड सरेआम इफ यू आर प्रीचिंग सम रेडिकल थॉट्स एंड ऑन टॉप ऑफ दैट पीपल आर अस्यूमिंग यू टू बी एथिस्ट दैट यू डोंट बिलीव इन गॉड, देन दे वुडंट वॉन्ट टू बी एसोसिएटेड विद यू। तो इनका जो बेस था वो बहुत कमजोर था, मासेस कभी इन लोगों के साथ ज्यादा नंबर में जुड़ नहीं पाए। डेरोजियो ने जितने भी सोशल प्रैक्टिसेस इविल्स को टारगेट किया था उन सबके प्रोटेक्टर बंगाली इलीट क्लास थे। सो ही बेसिकली लॉक्ड हॉर्न्स विद अ वेरी पावरफुल क्लास एट दैट टाइम और उसका आउटकम ये था कि जो चीजें उसने नहीं भी की ऐसी र्यूमर्स एंड मिसकंसेप्शंस स्प्रेड कर दिए गए कि उसके बाद यंग बंगाल मूवमेंट टेक ऑफ नहीं कर पाया। दीज पीपल वर अक्यूज्ड टू बी प्रो क्रिश्चियन एंड प्रो मुस्लिम्स। डेरोजियो के ऊपर बहुत सारे इल्जाम और लगे थे जो मैंने यहां पर मेंशन नहीं किए हैं बिकॉज दे आर पॉइंटलेस, और उसने उन इल्जामों को एक न्यूज इंटरव्यू में न्यूज़पेपर इंटरव्यू में क्लियर करने की कोशिश भी की थी, बट थिंग्स रियली डिड नॉट गो इन हिज फेवर। फोर्थ रीजन है कि आइडिया बुरा नहीं था बट इट वॉज इम्प्लीमेंटेड इन वेरी हेस्टी एंड प्री मेच्योर मैनर। एंड इस बात से भी डिनाई नहीं किया जा सकता है दैट हेनरी डेरोजियो ही डाइड एट अ वेरी यंग एज, ही वॉज हार्डली 23, और उसके मरने के बाद जो उसके फॉलोअर्स थे वो डेरोजियो की आइडियोलॉजी को उतना कन्विक्शन के साथ आगे कैरी नहीं कर पाए एंड द आइडियोलॉजी बिकेम शेकी। किसानों को लेकर, उनकी प्रॉब्लम्स को लेकर और उनकी कंडीशन को लेकर डेरोजियंस ने कोई इशू रेज नहीं किया था एंड दैट इज वाई दे कुड नेवर कनेक्ट विद द पेजेंट क्लास इन इंडिया। टू कंक्लूड यू कैन से कि डेरोजियंस ने शुरुआत बहुत अच्छी की थी बट देन आफ्टर द डेथ ऑफ हेनरी विवियन डेरोजियो दिस मूवमेंट फेडेड वेरी क्विकली और उसके कुछ सालों के बाद इसकी लेगेसी भी खत्म हो गई। आफ्टर द डेथ ऑफ हेनरी विवियन डेरोजियो जितने भी यंग बंगाल मूवमेंट के फॉलोअर्स थे उन सभी ने ग्रेजुअली ब्रह्म समाज ज्वाइन कर लिया एंड ब्रह्म समाज की अप्रोच वॉज क्वाइट सटल इन कंपेरिजन टू यंग बंगाल मूवमेंट। Now think about all these questions again and attempt each of them in 150 words. That's all for today. Thank you so much, guys.